पक्षी है। लेगा भाई, ज्यादा बोलती है क्या? भाई काम कर ले। ओ भाई क्या कर रहे हो? खूबसूरत हो गए इसके नीचे से लाल ऑरेंज शेड में पर आना शुरू होंगे मेरे ख्याल से। हाँ कलियाँ निकल गई होगी इसकी। ग्रीन चिक कहलाता है। जब नेट में देखोगे तो उसकी पिक्चर आ जाएगी आपके पास।
बस